नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मैं हूं ऋषभ भारद्वाज और स्वागत है आपका आरबीजे लेट्स अनरेवल में। बहुत दिनों बाद मैं आपके साथ जुड़ रहा हूं और आज हम रिव्यू करेंगे नॉइस का लेटेस्ट ईयरफोन्स प्योर पॉड्स। बहुत ज़्यादा हाइप बना के रखी है नॉइस ने इनकी। इसको OWS भी बोल रहे हैं, विच इज़ ओपन वेयरेबल स्टीरियो। चलिए देखते हैं, इट बिकम्स अ ओए होए और इट बिकम्स अ मोए मोए। लेट्स टॉक अबाउट द डिज़ाइन ऑफ नॉइस प्योर पॉड्स. Design is very basic. There is nothing special about this pod. It's very simple black box. It has no design feature which can be appreciated. And it's quite big. If you can see, it fits in my palm. And it's quite bigger than rest of the TWS earphones we get in the market. Moving on to the neckband, which is pretty bad in terms of how it has been made. इट लिटरली आपको चुभेगा यहाँ पे आप जब पहनोगे। और इसकी प्लास्टिक, आई वुड से 500 रुपये वाला जो एयरफोन आता है उसकी प्लास्टिक ज़्यादा अच्छी होती है। ये भी बकवास है। किस चीज़ का मटेरियल अच्छा है? इस बैग का। ये काफ़ी सॉफ्ट है, तो ये मैं आपको बता नहीं सकता अब कितना सॉफ्ट है, लेकिन इट फील्स लाइक एज इफ यू आर टचिंग अ कैट और अ रैबिट। सो ये सॉफ्ट है। बाकी इन स्टिकर्स की डिज़ाइन भी अच्छी है और क्वालिटी भी अच्छी है, लेकिन एज अ प्रोडक्ट इफ़ आई टॉक अबाउट डिज़ाइन, तो नॉइस के ही जो शायद 1000 रुपये या 1200 रुपये के जो TWS ईयरफोन्स आते हैं उनकी डिज़ाइन भी अच्छी है, उनकी बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है। बट दिस 3000 प्रोडक्ट डेफिनेटली हैज़ अ वेरी बैड डिज़ाइन और आई वुड से अ वेरी बैड क्वालिटी. फॉर क्वालिटी टेस्ट आई थॉट ऑफ ड्रॉपिंग इट from table or from pocket or from some heights, but I'm really not sure if I can do that. So if you see this, it has lot of flex. It has lot of flex in the body, and the moment I'll drop it, I'm pretty sure it will break. So only good thing about this box is C charging port. That's the only good thing about this box. बाकी there's a ring, there's a noise branding, and that's pretty much it. मैं आपको size comparison दिखाता हूँ. ये हमारा नॉइस का प्योर पॉड्स है, ये हमारा एप्पल का एयरपॉड्स है. इट्स ऑलमोस्ट डबल. ठीक है, एयरपॉड्स इज एन एक्सपेंसिव प्रोडक्ट, लेट इट बी. देन वी हैव अ क्रोमा का बॉक्स विच इज ऑल्सो अ TWS. ऑलमोस्ट डबल इसका भी, और ये सिर्फ 800 रुपये का आता है. मतलब क्रोमा वाले इसको नॉर्मली फ्री में दे देते हैं अगर आप कुछ खरीदो तो. इसकी प्लास्टिक इससे बेटर है, जो ये 3000 का इन्होंने प्रोडक्ट लॉन्च किया है. तो आई डोंट सी द पॉइंट ऑफ हैविंग सच हाई प्राइस फॉर सच लो क्वालिटी ऑफ बिल्ड. ओके, आई गेट इट कि हमें इसकी बिल्ड क्वालिटी का ज़्यादा कुछ करना नहीं है, हमें फुटबॉल नहीं खेलनी इससे. चलो इसकी साउंड क्वालिटी की बात करते हैं, विच इज़ मेन एस्पेक्ट आई थिंक. तो ये आपका पॉड, ठीक है. ठीक है, देख ले ध्यान से. चलो इसकी बात करते हैं. तो इसमें जो ये नॉइस वाला लोगो है वो तो आपके टच कंट्रोल्स हैं. आप इससे वॉल्यूम अप कर सकते हो, डाउन कर सकते हो, प्रीवियस कर सकते हो, नेक्स्ट कर सकते हो. ऑल दोज थिंग्स यू कैन डू विद दिस नॉइस का लोगो. दिस इज द स्पीकर. दे बोस्ट अबाउट द 16mm ड्राइवर इनसाइड दिस, एंड दिस पार्ट विल नॉट इवन गो इनटू योर ईयर कैनाल. इट विल स्टे आउटसाइड. सो यू डोंट फील द बेस, यू डोंट फील द ट्रेबल, यू डोंट फील द मिड्स. और इंस्ट्रूमेंट कौन कौन से बज रहे हैं गाने में ये पता करना तो भूल ही जाओ. और दे ऑल्सो बोस्ट अबाउट सम, वेयर इट इज रिटन, एनवायरमेंटल नॉइस कैंसलेशन घंटा. मतलब इस ईयरफोन में वो फीचर भी नहीं है कि अगर आप कान से उतारोगे तो गाना प्ले या पॉज हो जाए. ये फीचर 800 रुपये की ईयरफोन में भी आता है, इसमें वो भी नहीं है. तो बहुत ही टिनी आवाज़ है इसकी. कभी आप जनपद पे गए हो या कभी आपने रोड साइड शॉपिंग की हो ईयरफोन्स के लिए वायर्ड वाले, तो वैसी आवाज़ है इनकी. ठीक है, एक और बात बताता हूँ. मुझे अब तक नहीं समझ आया कि ये मतलब ये डिज़ाइन का पॉइंट क्या है इसका. दिस इटसेल्फ विल मेक यू होल्ड इट ऑन टू योर ईयर. और इसको पहनना कैसे है, ऐसे इसकी फिट होनी है. तो ये जो स्टेम है वो आपके ईयर के ऊपर से जाने वाली है. और अगर आप किसी ईयरफोन में स्टेम लगा देते हो तो दैट मीन्स कि वो नहीं गिरने वाला है,
मतलब आप क्या करने वाले हो ना कि ये गिरा दोगे आप ऐसे करके. बट ऑन टॉप ऑफ दिस दे हैव प्रोवाइडेड दिस ugly looking, very bad built, poor quality plastic material band. ये इसके साथ आया है. आपका मन है अगर आप कोई पैसे खर्च करके ये खरीद के ये लगाना है तो इट्स योर विश. बाकी I don't see the point of it. I don't see the whole lot point of anything about this particular earphone. I just wasted my money. So I've been waiting to restart on my channel and I wanted a product which sounds good, looks good, promise to last well, but this is a disappointment. I pre-booked it for $500 and then I got a 300 rupees ka discount. So effectively I paid around 2700 rupees for these, and these are piece of crap, and I don't think you should put this piece of crap in your ear. Or I don't see the point of doing any further tests on this. मैं बस आपको उसका कनेक्शन दिखा देता हूँ. ये मतलब ये कैसे निकालते हैं और ये कैसे लगाते हैं वाला हिसाब. दिख रहा है, ये जॉइंट दिख रहा है. यहाँ से आपने इसको ऐसे निकाल देना और ये ऐसे लेके इसको ऐसे ऐसे लगा देना. पहले आपके पास छोटी खराब प्लास्टिक थी, अब आपके पास बड़ी खराब प्लास्टिक है. हाँ, एक चीज़ जो इसकी ठीक ठाक काम कर रही है वो है उसकी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी. एंड्रॉयड फ़ोन से कनेक्ट हो जाता है, एप्पल के फ़ोन से कनेक्ट हो जाता है, मैकबुक से कनेक्ट हो जाता है, टीवी से कनेक्ट हो जाता है. कनेक्ट सब जगह हो जाता है. रेंज भी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है. मतलब इफ़ यू कनेक्टेड विद योर टीवी एंड इफ़ यू वांट टू वर्क इन किचन लिसनिंग समथिंग तो वो नहीं हो पाएगा. तो एज आई स्टार्टेड कि देखो ये ओए होए होता है, मोए मोए होता है, तो भैया मेरी तरफ से तो इट्स अ बिग लेट डाउन फ्रॉम नॉइस. And I would not suggest any one of you to put your 3,000 rupees and buying this cheap plastic thing with tiny voice with no promise of lasting long. So save your money. और भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं हमारे, और आप बोट का ले लो, मिवी का ले लो या किसी और का ले लो. And nobody is paying me to say this anything. You can check my channel. This is how I review things. I pay for it and then I share my honest reviews. एक और चीज़ है कि all these companies after the China hatred which is there in India, they claim to be Indian and everything. So यहाँ पे लिखा हुआ है designed in India proudly करके लिखा हुआ है इन लोगों ने, लेकिन country of origin is still China. तो जो manufacturing हो रही है वो भी China में हो रही है. तो you can send your design, get the product done there, bring it back, sell it to us saying that we are Indians. तो beware. So I would say for me it was not a very exciting experience to review this product, but I'm pretty sure if any one of you is listening and decide not to buy this, there'll be enough for me, because I would have at least saved one person's money. Thank you so much for watching RBJ Let's Unravel. I'm starting again. Share your love, share it to people who are interested in such products. They will get to know the reality of these products. And subscribe to my channel. I will try to bring more and more original content to you, and looking forward. Thank you.